अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सब दोस्तों के आज प्योर राजनपुरी ओरिजिनल की लाट लेके आए माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत चीज़ें और आउट क्लास चीज़ें मेरे पास मौजूद हैं। अगर जिस दोस्त को चाहिए मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा रब्ता नंबर 0346 47 13 178 इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। यह लाट आप परचेज कर सकते हैं माशाल्लाह। 25 नागे हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। एक से बढ़कर एक जानवर मौजूद है मेरे पास। खूबसूरत जानवर मौजूद है। ये अल्हम्दुलिल्लाह लाट चेक कर सकते हैं। 5 इनमें से फीमेल है, बाकी मेल है माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें 2021 के लिए ये मेल है, 20 मेल है माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें हैं। 6-6 7 माह की एज है माशाल्लाह बकरों की। ये आप चेक कर सकते हैं। लाट भी देखें, खूबसूरत लाट है, बेहतरीन चीज़ें हैं और इंतहाई मुनासिब रेट पे इंशाल्लाह जिस दोस्त को चाहिए ये लाट लगा देंगे इंशाल्लाह। ये इनका फेस भी चेक करें, बिल्कुल तोते फेस में और छोटे मुँह में माशाल्लाह। सारे गुलाबी राजनपुरी में माशाल्लाह ओरिजिनल चीज़ें प्योर राजनपुरी। ये देखें जी, क्या चला दे जिन्होंने ये आप देख सकते हैं। एक से बढ़कर एक जवान मेरे पास मौजूद है। मेरी लोकेशन डेरा गादी खान, आप डेरा गादी खान विजिट कर सकते हैं मेरे फ़ोन पे। ये इस तरह की आप लाट जितनी भी तादाद में लाट लेनी है इंशाल्लाह मिल सकती हैं। रेट भी इंतहाई मुनासिब देंगे माशाल्लाह। ये लाट आप चेक कर सकते हैं, ओरिजिनल चीज़ें और प्योर राजनपुरी माशाल्लाह ये लाट है। ये आप चेक कर सकते हैं। एक से बढ़कर एक जवान मौजूद है। अगर जो बंदा फॉर्म बनाना चाहता है इंशाल्लाह मुझसे रब्ता कर सकते हैं। फॉर्म भी अपना बना सकते हैं इंशाल्लाह से, मुकम्मल अपने फॉर्म की तैयारी भी कर सकते हैं। अब इस तरह की आप जानवर ओरिजिनल चीज़ें रखें, आप इंशाल्लाह तक बड़ा फार्म बना सकते हैं। ये चीज़ें देखें, क्वालिटी चेक करें। एक से बढ़कर एक जानवर हमारे पास मौजूद है। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, क्वालिटी वाले जानवर हैं और प्योर राजनपुर ओरिजिनल चीज़ें माशाल्लाह। एक से बढ़कर एक चीज़ें मौजूद हैं। अगर जितनी तादाद में आपको जानवर चाहिए 15-16 हज़ार से हिसाब से 15-16 हज़ार से लेकर आपको 20-25-30 हज़ार का भी बकरा चाहिए इंशाल्लाह वो भी मिल सकता है। चीज़ भी खूबसूरत मिलेगी, रेट भी ढाई मुनासिब मिलेगा। ये अल्हम्दुलिल्लाह लाट चेक कर, खूबसूरत लाट है, बेहतरीन चीज़ें हैं। अगर जिस दोस्त ने परचेज़ करने बकरे भी साथ 2, 4, 5 फीमेल और 20 मेल जो माशाल्लाह ये लाट जो बंदा मुकम्मल लाट लेगा ये फाइनल प्राइस आपको बता। ये देखिए जी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन चीज़ है। अगर जिस दोस्त को ये लाट मुकम्मल चाहिए आपको रेट फाइनल रेट बता 19 हज़ार के पुट्ठे पे आपको ये लाट मुकम्मल लाट लगा देंगे। अगर जिस दोस्त ने लेने हैं जल्दी से जल्दी मुझसे रब्ता करें। मेरा रब्ता नंबर ऊपर देंगे इंशाल्लाह से। जो बंदा पहले रब्ता करेगा उसी के साथ डील करेंगे, क्योंकि अक्सर बात हर बंदा लेट कॉल करता है, जानवर जल्दी परचेज हो जाते हैं माशाल्लाह। ये आप चीज़ें भी चेक कर सकते हैं। एक से बढ़कर एक जानवर मौजूद है और खूबसूरत है, खूबसूरत क्वालिटी में और खूबसूरत जानवर माशाल्लाह। ये आप देखें, चेहरे चेक करें, खूबसूरती देखें माशाल्लाह। डबल नली वाले और बनने वाले चीज़ें सारी लाट चेक कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से बेहतरीन और क्वालिटी वाले जानवर है माशाल्लाह। ये आप लाट चेक कर सकते हैं। एक ये फीमेल मौजूद है मेरे पास, एक वो ठहरी हुई है, 2 ये साथ ठहरी हुई हैं, एक वो ठहरी हुई है छोटी वाली। ये आप चेक कर सकते हैं। एक से बढ़कर एक दाना मौजूद है और खूबसूरत दाने हैं। क्या लगा यार, ये देखें जी माशाल्लाह। ये आप लाट चेक करें, खूबसूरत चीज़ें और बेहतरीन लाट है माशाल्लाह से। मुनासिब रेट दिया है, फाइनल रेट है। अगर जिस वक्त लेने हैं जल्दी से जल्दी मुझसे रब्ता करें। ये आप परचेज़ कर सकते हैं। अपने अगर रोज़ी करनी है, मेहनत करेंगे आप, साल मेहनत करेंगे, पालेंगे इंशाल्लाह से आपको अच्छी खासी मजदूरी बन सकती है। 60-70 हज़ार से भी ऊपर एक बकरा सेल होगा अगर आपने अच्छी इनको खुराक दी दो। ये आप चेक कर सकते हैं, खूबसूरत चीज़ें हैं। ये देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह से बेहतरीन चीज़ें मौजूद हैं, आउट क्लास चीज़ें मौजूद हैं। अगर अक्सर बंदे ये होते हैं कि वो कहते हैं यार 2-3 महीने हम पालें बकरों को, अच्छी खासी हमें मजदूरी जायज़ मजदूरी बन जाए, उसके बाद हम परचेज़ करें। अगर जो बंदा इस तरह का काम करना चाहता है इंशाल्लाह इस तरह का काम भी आप कर सकते हैं। आप ये समझ लें आपको 19 हज़ार का ये पुट्ठा पड़ जाएगा, लेकिन आप मेहनत करेंगे इंशाल्लाह 30-35 हज़ार में कहीं गैर नहीं गया। 35-40 हज़ार का बकरा आपको इंशाल्लाह से ये परचेज़ हो जाएगा एक बकरा इंशाल्लाह। ये राजनपुरी ओरिजिनल चीज़ें महंगी मिलती हैं, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह से, आउट क्लास चीज़ें हैं। आप पाकिस्तान के जिस कोने में लेके जाएँ इंशाल्लाह ये अफोर्ड करेगी। लाट भी देखे, खूबसूरत चीज़ें हैं। 8-9 माह की है जब माशाल्लाह 8 माह की। ये आप देख सकते जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ें हैं और आउट क्लास चीज़ें माशाल्लाह। ये लाट मौजूद है, ये देखें माशाल्लाह।